वीडियो में एक जहाज दिखाया गया है जो उतारने की प्रक्रिया में है। जहाज का डेक ट्रकों से भरा हुआ है, जिनमें से प्रत्येक पर विभिन्न प्रकार का माल है, जिसे तिरपाल या अन्य सामग्रियों से ढककर सुरक्षा दी गई है। लेआउट संगठित है, ट्रक पंक्तियों में रखे गए हैं ताकि जहाज की क्षमता को अधिकतम किया जा सके। रैंप पर और जहाज के पास व्यक्ति हैं, जो संभवतः उतारने की प्रक्रिया की निगरानी या सहायता कर रहे हैं। स्थिति संकेत करती है कि यह कुशल रसद और परिवहन योजना है, संभवतः थोक माल या लंबी दूरी की माल ढुलाई के लिए।